सब्सक्राइब कीजिए देख रिव्यू यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि सारा नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। साथ ही साथ ऑनलाइन डील्स एंड ऑफर्स के लिए ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम ब्रॉडकास्ट को। ज्वाइन करने के लिए सर्च कीजिए ऑफर ऑफ वर्ल्ड और वहां पे जाके ज्वाइन में क्लिक कर दीजिए ताकि ऑनलाइन डील्स एंड नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को मिल जाए। धन्यवाद। आज हम लोग पास सैमसंग का रेफ्रिजरेटर है जिसे हम लोग अमेज़न से परचेस किए हैं और हम लोग इसको कितना परचेस किए हैं ये तो बात करेंगे। साथ में हम लोग बताएंगे इसका रिव्यू कैसा है और कैसे वर्क कर रहा है। साथ में इसका अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा और आप लोगों को सारे फीचर्स सबके बारे में डिस्कस करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है किशोर, आप देख रहे हैं देख रिव्यू चैनल। तो चलो चालू करते हैं। सामने से यदि आप लोग देखते हैं तो फ्रिज का कुछ इस टाइप का आप लोग लुक मिलेगा। देखिए आप लोग यहाँ पे काफ़ी सारा आप लोग को स्टेप सब दिखाया गया है। सामने से आप लोग को कुछ इस टाइप का लुक मिल जा रहा है। अब इस सेक्शन पे यदि हम लोग आए तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी इन्फॉर्मेशन लिखा गया है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या दिया गया है, यहाँ पे लिखा गया है और 1 ईयर का आप लोग को वारंटी भी मिल रहा है। MRP यदि आप लोग देख सकते हैं तो 19,690 रुपीज़ लिखा गया है। आप लोग को इनपुट वोट है 222-240 वोट है और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग को कौन सा साइज है, कितना साइज है और कितना वेट है यहाँ पे आप लोगों को लिखा गया है। इसमें डिजिटल इन्वेस्टर का टेक्नोलॉजी है। कंप्रेसर पे आप लोगों को 10 साल का वारंटी मिल जा रहा है। 4 स्टार आप लोग को इसमें मिल रहा है और 4 स्टार माने जितना ज़्यादा स्टार उतना ज़्यादा सेविंग और आप लोग 166 यूनिट उठेगा 1 साल के अंदर, ये सब बोला गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत कुछ दिया गया है। यहाँ पे बहुत सारा टेस्ट वगैरह दिखाया गया है। इसका लुक के बारे में हम लोग बात करें तो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। सामने में सैमसंग का ब्रांडिंग के साथ और एक अच्छा सा डिज़ाइन दिया गया है। फ्लावर टाइप का डिज़ाइन किया गया है सामने के गेट की तरफ, तो ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कैसा कैसा डिज़ाइन किया गया है। तो ये डिज़ाइन तो काफ़ी सुंदर बना दे रहा है इसको। ये देखिए गेट ओपन करने के लिए ये हैंडल तो दिया गया है। इसको आप लोग पुल करके गेट को ओपन कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। इसमें काफ़ी सारा कंपार्टमेंट मिल जा रहा है। जैसे नॉर्मल कंपार्टमेंट तो है ही, साथ में आप लोग को एग रखने के लिए भी कंपार्टमेंट मिल जा रहा है और साथ में आप लोग को आइस बनाने के लिए आइस ट्रे भी मिल जा रहा है। तो आप लोग डीप फ्रीज के अंदर डाल के लोग आइस बना सकते हैं। तो जो डीप फ्रीज वाला सेक्शन है वहाँ पे आप लोग डाल सकते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारा कंपार्टमेंट दिख रहा है आप लोग को। इस टाइप से आप लोग कंपार्टमेंट सबको यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट पर्पज़ के लिए और अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेश रखने के लिए, यानी कि फ्रेश सब्जी यानी कि फ्रूट वगैरह रखने के लिए भी एक कंपार्टमेंट बनाया गया है। वहाँ पे भी आप लोग रख सकते हैं सारा प्रोडक्ट वगैरह। डीप फ्रीज की जगह पे आप लोग देखिए एक रेगुलेटर टाइप का दिया गया है जहाँ पे आप लोग को विंटर, समर एंड मानसून लिखा गया है। ऑन ऑफ भी है, तो अपने हिसाब से वेदर के हिसाब से आप लोग सेट कर लीजिएगा तो उस हिसाब से ये काम करेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी सारा यूज़ करने के लिए आप लोगों को पॉइंट लिखा गया है। तो इस सबको पॉज करके एक बार पढ़ भी सकते हैं। तो डीप फ्रीज वाला जो अंदर का सेक्शन है कुछ इस टाइप का दिखता है। सामने में ये डोर है डीप फ्रीज का, तो यहाँ पे आप लोग ये देख सकते हैं। ये देख सकते हैं टॉप से बॉटम का व्यू। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डिफरेंट स्टैंड टाइप का जगह दिया गया है। तो आप लोग जिस हिसाब से बॉटल वगैरह रहेगा उस हिसाब से चेंज करके फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ यूज़र मैनुअल एंड पेपर वर्क भी दिया गया है। इसे हम लोग निकालते हैं और देखते हैं क्या क्या है। यूज़र मैनुअल और यूज़र गाइड जो भी है उसमें काफ़ी सारे इंस्ट्रक्शन दिया गया है। जब आप लोग परचेस किए वहाँ पढ़ के आप लोग इस सबको यूज़ कर सकते हैं। साथ में आप लोग को डोर में एक लॉक भी मिल जा रहा है, यानी कि आप लोग यदि किसी बच्चे से चॉकलेट वगैरह कुछ रखें और छुपा के रखना चाहते हैं, चाहे वो नहीं खाए, तो उसके लिए आप लोग लॉक भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे एक छोटा सा की दिया गया है और उससे आप लोग लॉक लगा सकते हैं। अंदर में एक हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है जिसपे आप लोग कॉल करके आप लोग कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग सोल्यूशन ले सकते हैं। पीछे तरफ का लुक देखिएगा तो कुछ इस टाइप का आप लोगों को पीछे से बैक का लुक मिल जा रहा है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। बैक में कुछ इस टाइप का आप लोग को लुक मिल जा रहा है। बैक में ही आप लोग को 3 पॉइंट का प्लग भी मिल जाएगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो फ्रिज तो अच्छा ही है, खराब नहीं है। आप लोग सारा कंपार्टमेंट मिल जा रहा है। आप लोग को जो भी एग रखने का है वो ट्रे मिल जा रहा है। आप लोग को आइस बनाना है वो ट्रे मिल जा रहा है। तो सारा कुछ मिल जा रहा है। साथ में ट्रस्टेबल ब्रांड है, सैमसंग की तरफ से आ रहा है, तो आप लोग को अच्छा होगा। यदि आप लोग इसको परचेस करना है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिएगा, लिंक मिल जाएगा। आप लोग वहाँ से जाकर इसे परचेस भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं सारा आप लोग को फीचर जो भी मैंने बताया पसंद आया होगा। कुछ भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। उम्मीद करते हैं ये जो फ्रिज का हम लोग अनबॉक्सिंग दिखाएं और आप लोग को जो मैं रिव्यू दिया और ये जो पार्ट में बताया क्या क्या आप लोग रख सकते हैं पसंद आया होगा। इससे रिलेटेड यदि कोई भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। यदि ये वीडियो पसंद आए तो आप लोग लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा हर एक फ्रिज के साथ जो एक नया फ्रिज खरीदने का सोच रहे हैं। और ये सैमसंग की तरफ से काफ़ी बढ़िया ही फ्रिज है। तो आप लोग दूसरा कंपनी ऐसे वर्लपूल वगैरह का लीजिएगा तो आप लोग को थोड़ा कम में भी मिल जाएगा, लेकिन सैमसंग एक थोड़ा रेप्यूटेड ब्रांड है, उससे थोड़ा आप लोग को प्राइस थोड़ा ज़्यादा पे करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है प्रॉब्लम, आप लोग सैमसंग रेप्यूटेड ब्रांड के लिए आप लोग को प्राइस थोड़ा ज़्यादा भी पे करना पड़े तो अच्छा ही है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। बाय बाय, टाटा, मिलते किसी फिर एपिसोड में कुछ नया ऑफर एंड अनबॉक्सिंग लेके। तब तक के लिए याद रखिएगा देख रिव्यू बिफोर यू बाय। तब तक के लिए गुड बाय।